दोस्तों, कैसे हैं आप? देख रहे हैं जुनैद बर्ड्स एवरी। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम 5-6 टॉपिक को क्लियर करेंगे। एक तो मुर्गी छोटा अंडे क्यों देती हैं, दूसरा अंडों के ऊपर एक सफ़ेद सफ़ेद निशान बने होते हैं, एक कैल्शियम के ढूंढे इनके तो नहीं बने हुए। बहरहाल वीडियो में आगे चल के मैं आपको दिखाता हूँ वो क्यों बने होते हैं। फिर मुर्गियाँ कच्चा अंडा क्यों देती हैं, और उसके अलावा मुर्गियों के अंडे के साथ ब्लड लगा होता है वो किस वजह से होता है। ये 5-6 चीज़ें जो हैं आपको इस वीडियो में मैं क्लियर करूँगा। तो अंडे की साइज़ में आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। ये देखें, ये छोटा सा अंडा है, बिल्कुल बटेर के अंडे से थोड़ा सा बड़ा है। ये मुर्गी क्यों देती है और इसकी वजह क्या है। इसके अलावा एक नॉर्मल अंडा देखें, ये देखें इसमें साइज़ में थोड़ा सा बड़ा है। तो ये छोटा अंडा देने की वजह ये होती है कि मुर्गी फर्स्ट टाइम जब अंडा देती है तो इसमें वो छोटा अंडा दे सकती है। इसमें परेशानी और दिक्कत की कोई बात नहीं है आपकी। ये अभी मेरी मुर्गी ने अंडा दिया, ये तकरीबन फर्स्ट टाइम इसने अंडा दिया है। आपको मैं दिखाता हूँ, इस पट्टी ने अंडा दिया फर्स्ट टाइम, जूम करके दिखाता हूँ। ये देखें दोस्तों, गोल्डन मिस्री मुर्गी है, इसने पहला अंडा दिया। तो यह ही बात है, ये छोटा हो सकता है, लेकिन मुर्गियों में तकरीबन 90 से 80% मुर्गियाँ जो होती हैं वो बिल्कुल साइज़ में बड़ा अंडा देती हैं। ये कोई मुर्गियाँ आपको छोटा अंडा देंगी, तो इसमें परेशानी की बात नहीं है। आगे चल के तकरीबन 1-1.5 हफ्ते के बाद यही मुर्गी जो है आपको बड़ा साइज़ का अंडा देगी। अब इस मुर्गी के अंडे का मैंने वज़न किया तो तकरीबन ये 12 ग्राम बनाए। तो यही आगे चल के मुर्गी इंशाल्लाह आपको 30 ग्राम 35 ग्राम का अंडा भी देगी, तो इसमें तो दिक्कत कोई नहीं है। और दूसरी चीज़ में आगे आपको वीडियो में क्लियर करता हूँ कि आपकी मुर्गियों के जो अंडे के ऊपर सफ़ेद सफ़ेद कैल्शियम के निशान होते हैं वो किस वजह से देती है। तो उसकी भी एक वजह ये हो सकती है कि दोस्तों, पिक्चर में आपको साथ साथ वीडियो में चलती रहेगी, आपको दिखाता हूँ। उसकी एक वजह ये होती है कि आप अपनी मुर्गियों को रोशनी में ज़्यादा रखते हैं और उनको लाइट कम देते हैं, जिसकी वजह से उनको कम से कम 8 घंटे अंधेरा में रखना चाहिए। तो इसमें इनकी कैल्शियम वाला ये सिलसिला भी ख़त्म हो जाएगा अंडे के ऊपर। दोस्तों, एक मसला अक्सर मुझे कमेंट्स में भी आता है और वैसे भी मेरे दोस्त यार पूछते हैं कि अंडे में ये जो 2 कलर के ऊपर आपको जर्दियाँ दिखाई हुई हैं, अक्सर हमारी देसी मुर्गी रखी हुई है, लेकिन जो ये लेफ़्ट साइड पे वाइट कलर की है स्ट्रॉन वाली, तो ये वाइट कलर की पीली कलर की आ जाती है। ये अक्सर फार्मी अंडों में भी होती है, तो हमारे पास वो दूसरे कलर की क्यों नहीं आती, जिस तरह ये राइट साइड पे येलो वाली। तो दोस्तों, इसमें मेन मसला इसका यही है कि आपकी ख़ुराक पे डिपेंड करता है। आप मुर्गियों को गाजर ज़्यादा इस्तेमाल करवाएं, जो रेड कलर की वेजिटेबल या चीज़ें इस्तेमाल करवाएंगे तो आपके मुर्गियों की जर्दी भी इसी तरह की आएगी। और उसके अलावा जो लोग ज़्यादा फीड इस्तेमाल करवाते हैं तो वो फार्मी अंडे की तरह ही उनकी जर्दी आती है, तो वो देसी अंडा भी बिल्कुल फार्मी लगता है। तो इसमें इतना ज़्यादा इशू नहीं है आपके मुर्गियों के अंडर जर्दी अगर सफ़ेद आए या येलो आए, इसका इतना ख़ास इशू नहीं है। बहरहाल अपनी मुर्गियों को ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्गेनिक चीज़ ही दें, फीड से गुरेज करें अगर आपने घरेलू पैमाने पर रखी हुई हैं। अगर आप कमर्शियली रखी हुई हैं तो फिर आप ये है कि फ़ीड के बगैर तो इनसे ज़्यादा से ज़्यादा अंडे नहीं ले सकते। तो मैं फ़ीड तो नहीं इस्तेमाल करता, तो इसलिए मेरे पास ज़्यादा मुर्गियों की अंडे की जर्दी भी बिल्कुल इस तरह पीले कलर की आती है और बिल्कुल ऑर्गेनिक खुराक डालता हूँ। तो अगला टॉपिक डिस्कस करते हैं। अगला टॉपिक नेक्स्ट पिक्चर। दोस्तों, अगला टॉपिक हमारा ये है कि अक्सर मुर्गियों के आपने देखा हो कि वो अंडे देती हैं और अंडों के ऊपर सफ़ेद सफ़ेद निशान आ जाते हैं। तो वो सफ़ेद निशान जो होते हैं वो कैल्शियम के होते हैं, कैल्शियम की कमी की वजह से आते हैं। तो वो इतनी ख़ास बीमारी नहीं है। बहरहाल आप ये है कि उनको कैल्शियम की खुराक ज़्यादा से ज़्यादा दें और कैल्शियम की कमी जो है डेफिशिएंसी वो दूर करें, सिरप के ज़रिए दें, खुराक के ज़रिए, दानों के ज़रिए पूरी करें। उसके अलावा एक और मसला आया था, वो मैं आपको बता दूं कि आपने क्या करना है। जिस तरह आपकी मुर्गियाँ अंडे देती हैं तो आप अपनी मुर्गियों के अंडों की लोग क्या करते हैं 100-150 अंडा जो हैचरी में लगाते हैं इनक्यूबेटर में, तो वो कहते हैं उनमें से 20 या 30 चिक्स ही आते हैं। तो वही आने का मसला ये है, एक तो ये है कि आपने जो मुर्गियाँ रखी हैं उनके साथ आपने 7 मुर्गियों के साथ एक मुर्गा रखना है। तो और आप अपने मुर्गों की तादाद चेक करें, अगर आपके मुर्गों की तादाद 7 मुर्गियों के ऊपर एक मुर्गे की तादाद कम है तो अनफर्टिलिटी रेशो आती है, जिसकी वजह से आपकी मुर्गियों में इनक्यूबेटर में अंडे अनफर्टाइल आते हैं और चिक्स कम आते हैं।
एक वजह ये हो सकती है। दूसरी वजह उसके साथ ये हो सकती है कि आपके जिस तरह आप अंडे उठाते हैं तो उनको आपने तकरीबन 18 से 22 डिग्री टेम्परेचर में रखना है। टेम्परेचर ज़्यादा होने की वजह से भी आप ज़्यादा गर्मी में रख के और उसके बाद आप हैचरी में या इंक्यूबेटर में लगाते हैं या मुर्गी के नीचे रखते हैं तो आपके पास चिक्स कम निकलते हैं। तो उसमें भी एक वजह ख़ास ये हो सकती है कि गर्मी में ज़्यादा रखने से अंडे ख़राब हो जाते हैं। तो उसको आप नॉर्मल टेम्परेचर में रखें, तकरीबन 18 से 22 डिग्री या 21 डिग्री टेम्परेचर में रखें। दूसरी वजह से ये हो सकती है कम चिक्स आने की। तीसरी वजह ये हो सकती है कि अंडे एक जगह से दूसरी जगह आप अगर हैचरी में लगाते हैं तो आपके पास अंडे कम पड़ जाते हैं। आप बाज़ार से ख़रीदते हैं, ख़रीदने वाले अंडे जो होते हैं वो गाड़ियों में और किधर किधर से होते हुए आते हैं, जिसकी वजह से अंडे के अंदर से जर्दी के साइडों पे एक दागा नुमा एक जाली होती है, तो जिससे वो झटके लगने से वो टूट जाती है और उसकी वजह से भी मुर्गियों में जो अंडों की चूज़े निकलने की रेशो है वो कम होती है। तो बड़ी एहतियात के करिएगा, अपने घर के ही रखिएगा, बाहर से अंडे ला के बहुत कम ही रखें। अगर आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है तो ऐसे एतमाद वाली जगह से लाएँ जहाँ आपको पता हो कि ये अंडे 100% फर्टाइल्स हैं और बिल्कुल ये चिक्स निकालेंगे। क्योंकि हैचरी में लगाने के बाद अगर 100 अंडों के पीछे 20 चिक्स आते हैं तो आपको सीधा सीधा नुकसान है। इतने तो आपको बिजली के अखराजात वगैरह भी पूरे नहीं होते। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैंने ये 3-4 टॉपिक क्लियर किया। उम्मीद करता हूँ कि आप दोस्तों को आज की वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों आज की वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिए और जुनैद दोस्तों के साथ लाजमी शेयर कर दीजिए। जुनैद बट सेवरी को दीजिए इजाज़त। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक पर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।